अपना YouTube चैनल एमके टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। देख सकते हैं कि मेरे पास एक HP समरसेबल मोटर का जो स्टार्टर है, इस स्टार्टर में क्या क्या फॉल्ट रहते हैं, इसमें कौन कौन से सामान लगे रहते हैं, इसका चेकिंग हम कैसे करेंगे। और जब एक बार पूरा आप वीडियो देखिएगा तो इसको आसानी से आप अपने घर पर ही खुद बना लीजिएगा। अब सबसे पहले नज़दीक से आपके दिखाइए कि इसमें अब हम दिखाते हैं कि इसमें एक एम्पियर मीटर लगा रहता है, एक वोल्ट मीटर, ये पुश स्विच है जो एम्पियर को बताता है, ये इंडिकेटर है, ये ग्रीन स्विच है जिसके द्वारा हम मोटर को चालू करते हैं और रेड स्विच के द्वारा हम मोटर को बंद करते हैं। सबसे पहले इसको जब दबाइएगा तो इसका ढक्कन इस प्रकार उठेगा। इसमें देखिए कि 10 एम्पियर का, एक 16 एम्पियर का, एक एमसी स्विच लगा हुआ है। ये डबल पोल कॉन्टेक्टर होते हैं और इसके अंदर में ये देख सकते हैं ये मैग्नेट कॉइल, इस साइड में मैग्नेट कॉइल होते हैं और इसमें दो, एक स्टार्टिंग कैपेसिटर और एक रनिंग। ये 50 माइक्रोफैराड का 440 वोल्ट, जैसे 50 माइक्रोफैराड और 440 वोल्ट दिखाई पड़े आपको तो समझ जाना है कि ये रनिंग कैपेसिटर है। और जिस पर दो वैल्यू आपको दिखाते हैं कि इस पर दो वैल्यू रहता है, लिखा हुआ दिखाइए 100 से 120 माइक्रोफैराड है और 230 वोल्ट। जब 230 वोल्ट आपको दिखाई पड़े और दो वैल्यू 100 से 120 या 150 से 220 माइक्रोफैराड दिखाई पड़ता है तो हमको समझ जाना चाहिए कि यह स्टार्टिंग कैपेसिटर। स्टार्टिंग का काम है सिर्फ मोटर को झटका देकर चालू कर देना, रनिंग का काम है मोटर को स्पीड को बना रखना। इसका चेकिंग हम सबसे पहले देखिए हम सीरीज बोर्ड लेंगे। देख सकते हैं कि मेरे पास एक सीरीज बल्ब भी लगा हुआ है 100 वाट का और एक सीरीज बोर्ड लेंगे। सीरीज बोर्ड के द्वारा सबसे पहले हम चेकिंग कहाँ से करेंगे, ध्यान से दिखाइए, यहाँ पर नजदीक से दिखाइए। ये कॉन्टेक्टर होते हैं, कॉन्टेक्टर में दो पिन होते हैं नीचे, जैसे कॉन्टेक्टर पर सटाते हैं मैग्नेट कॉइल, ये मैग्नेट कॉइल रहते हैं, इस पर जैसे हम सटाते हैं तो देख सकते हैं आवाज़ किस तरह से जरा खड़खड़ की आवाज़ सुनाते हैं आपको, किस तरह से आवाज़ देता है। और भी यहाँ भी हम सटा रहे हैं तो देख सकते हैं कि हमारा जो बल्ब है ये नहीं जल रहा है, लेकिन रेड वाले पर सटाते हैं तो बल्ब जलना चाहिए। जैसी रेड स्विच कब हम समझेंगे, दिखाइए रेड स्विच पर, जैसी रेड स्विच पर जब सीरीज को दो वायर को हम सटाते हैं तो हमारा बल्ब जलना चाहिए और ग्रीन पर जब सटाते हैं तो नहीं जलना चाहिए। जब इस स्विच को यहाँ पे सटाए हुए वक्त में जब स्विच को हम दबाते हैं तब हमारा बल्ब जलना चाहिए। इस स्थिति में हम दोनों स्विच की चेकिंग इस प्रकार से कर सकते हैं। एमसीबी में चेकिंग कर सकते हैं कि जब यहाँ से इसमें देख सकते हैं तो देख सकते हैं ये सप्लाई आ रहा है कि नहीं। यदि खराब रहता हमको एमसीबी तो यह हमारा बल्ब नहीं जलता, इस स्थिति हमारा एमसीबी सही है। अब इसमें चेकिंग हो गया। अब हम जानते हैं कि किसी भी कैपेसिटर की चेकिंग करने के लिए इसका वायर को खोलकर हम सीरीज बोर्ड में लगाते हैं और जब दो वायर को जब आपस में इस प्रकार सटाते हैं तो चीड़ की आवाज़ आना चाहिए। जैसे देख सकते हैं ये छोटा कैपेसिटर है, यह भी 440 वोल्ट एसी, ये भी 440 वोल्ट रनिंग कैपेसिटर ही होते हैं, इस पर भी 440 वोल्ट लिखा रहता है और ये 315 का होता है। इसको भी चेकिंग करने के लिए हम जिस तरीक़ा से इसका बड़ा कैपेसिटर की चेकिंग करेंगे इसी प्रकार से इसका भी जब सी सटाएँ वेंगे तो चिंगारी की आवाज़ निकलना या फटाका की आवाज़ निकलना चाहिए। देख सकते हैं आवाज़ सुनाई पड़ा, फिर सटाते हैं और यदि हमारा बल्ब जल जाता है तो हम समझेंगे कि हमारा जो कैपेसिटर है 100% सही है। देखिएगा चिंगारी की तरह आवाज़ निकलता है। तो इस स्थिति में हम रनिंग और स्टार्टिंग कैपेसिटर की चेकिंग कर सकते हैं। और जब इस पर हम मैग्नेट कॉइल को सप्लाई देते हैं तो हड़ की आवाज़ आता है। इसका क्या प्रॉब्लम होते हैं कि इसके अंदर जो स्क्रूप लगे रहते हैं इसको हमको खोल देना है। खोलने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ 4 स्क्रूप लगे है, इसको भी हम आसानी से खोल देते हैं। खोलने के बाद आपको पूरे पार्ट इसके अंदर में जो पार्ट्स लगे रहते हैं सारे पार्ट्स को हम दिखाते हैं कि क्या करना है। इसको हम तुरंत चारों स्क्रू नट को खोलने के बाद आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं, दिखाइए यहाँ पर कितना गंदा ये कार्बन लगा हुआ है, जंग लगा हुआ। जैसे ही ज़्यादा जंग लगते हैं इसमें तब ये हमारा कॉन्टेक्टर से बहुत ज़्यादा आवाज़ निकलता है। देख सकते हैं इसको किस तरीक़ा से निकाला जाता है, देख सकते हैं धीरे धीरे
इसके अंदर दिखाइए कितना सा जंग लगा हुआ है। इसको कैसे हम ठीक करेंगे, सबसे पहले एक श्रेष्ठ कागज़ लेंगे। श्रेष्ठ कागज़ देख सकते हैं, ये मैंने श्रेष्ठ कागज़ लिया है। श्रेष्ठ कागज़ से इसको अच्छी तरह से जैसे हम इसको दम पूर्ण के ना साफ़ा कर लेते हैं, और साफ़ा करने के बाद इसको ऑयल कर देंगे, थोड़ा सा तेल या ग्रीस से। जैसे हम तेल यदि लगा देते हैं तो हमारा इसमें आवाज़ नहीं आ सकता है। यदि हम नहीं लगाते हैं, श्रेष्ठ कागज़ से नहीं करते हैं, साफ करते हैं, तो इस स्थिति में मैग्नेट नहीं बनने के कारण बहुत ज़्यादा आवाज़ देता है और हम समझते हैं कि हमारा स्टार्टर ही खराब हो चुका है। इसलिए इसको हम सबसे पहले श्रेष्ठ कागज़ से अच्छी तरह साफ़ा कर लेना है। देखिए साफ़ा कर दिए, इसके बाद देख सकते हैं इसके पत्ती को इस तरीक़ा से हमको उठा लेना है। इसके बाद देख सकते हैं ये हमारा मैग्नेट कॉइल होते हैं, इस मैग्नेट कॉइल को भी हम अच्छी तरह से साफ़ा कर रहे हैं। और अंदर वाला भाग पर भी दिखाइए कि कितना गंदा सा है। इसको भी 2 स्प्रिंग भी लगे रहते हैं, दोनों स्प्रिंग को हमको निकाल देना है। इसके बाद इसको भी हम आसानी से बाहर निकालते हैं, बाहर तभी निकलेगा काहे कि ये अंदर वाले भाग की ओर आकर्षित रहता है। इस स्थिति में हमको यहाँ पर ही श्रेष्ठ कागज़ से इसको अंदर पर ही साफ़ा कर लेना है। और जिसके कारण यदि अंदर भी आप साफ़ा नहीं सही से करते हैं तो आवाज़ देते ही रहेगा। और इसके बाद आपको हम बताते हैं कि क्या करना है, इसमें थोड़ा सा ग्रीस का प्रयोग जरूर कर लेना चाहिए। देख सकते हैं मैंने ग्रीस लिया है, ग्रीस को इसके ऊपर, इसके लेप के ऊपर आसानी से थोड़ा सा ग्रीस कर देते हैं, जिससे किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होता है, ना ही ज़्यादा हड़ की आवाज़ आवेगा और आपका जो स्टार्टर है ये परफेक्ट काम करेगा। इस तरीक़ा से आप इसके बाद एक गंदे कपड़े की सहायता से इसमें अच्छी तरह से इसको साफ भी कर लेना है। इसके बाद हम दोनों जिस तरीक़ा से इस स्प्रिंग को मैंने निकाला था, इसी प्रकार से इस स्प्रिंग को भी इसमें हम आसानी से बैठावेंगे। बैठाने का तरीका समझिए, यहाँ पे देख सकते हैं इसका 2 पॉइंट है। ये 2 पॉइंट जो खुट्टी है, ये खुट्टी इस स्प्रिंग के छिद्र में बैठना चाहिए और इसको इस तरीक़ा से बैठा देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि इस पत्ती को भी अच्छी तरह से साफ़ा करने के बाद इस पत्ती को भी हम आसानी से बैठाते हैं। ये पत्ती इस प्रकार से आपको बैठा देना है। इसके बाद इसका जो मैग्नेट कॉइल होते हैं, ये पत्ती होते हैं, कॉन्टैक्टर पत्ती होते हैं, इसको बैठाने के बाद यहाँ पर हम कॉन्टैक्टर के जो बेस होते हैं, आधार होते हैं, इसको अच्छी तरह से कसने के बाद आपको हम दिखाते हैं। देख सकते हैं जैसे ही मैंने इस कॉन्टैक्टर की पूरे पत्ती को श्रेष्ठ कागज़ से साफ करके ग्रीस लगाकर मैंने जैसे कस दिया, इसमें दिखा सकते हैं ये मैग्नेट कॉइल होते हैं। जो नीचे जो आपको छोटा सा दिखाई पड़ रहा, ये मैग्नेट कॉइल होते हैं। इसी कॉइल पर जब हम सीरीज के दोनों वायर को जब सप्लाई देते हैं इस मैग्नेट कॉइल पर, देख सकते हैं आवाज़ करना बंद कर दे। देख सकते हैं आवाज़ करना पूर्ण पे ना बंद कर दिया। देखिए जैसे इसका पिन भी दिखाइए सही से जूम करके, देख सकते हैं ये पूर्ण पे ना बंद कर दिया है। और पहले साफा नहीं था तो बहुत तेज गति से आवाज़ दे रहा था। अब इसको हम पूर्ण पे ना चालू कैसे करेंगे कि इसमें आपको दिखाते हैं कि इसमें जो पहला जो पिन होते हैं फेस और दूसरा न्यूट्रल, ये मोटर का चलता है 3 वायर R, Y, B पर। सबसे पहले इस दोनों वायर को हम सी वायर को इसके पॉइंट पर हम कस कर दिखाते हैं और इसके बाद चालू करने के बाद ही आपको हम दिखावेंगे कि यह स्विच के द्वारा हमारा सिस्टम पूर्ण पे ना काम करता है कि नहीं करता है। और यदि ये सिस्टम ना काम करता है तो हम अपने घर पर ही इसको कैसे चालू करते हैं। और इसमें किसी प्रकार की समस्या होने पर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या आता है, कैसे हम पहचानेंगे कि हमारा जो कॉन्टैक्टर है ये सही है कि गलत है, और इसमें आपको हम बताते हैं। और इसका जो ग्रीन स्विच और रेड स्विच होते हैं इसको पहले ही हम आपको बता दिए हैं कि कैसे किस तरीक़ा से हम पहचानेंगे कि हमारा सही है। इसको हम सीरीज मोड में लगा देते हैं, लगाने के बाद इसका पूरे चेक कर लेते हैं तो दिखाई नहीं है। इसके बाद इसको जैसे हम बैठाते हैं देख सकते हैं कि हमारा जो रेड स्विच है ये सही है कि नहीं है, इसको भी गिराते हैं। इसके बाद भी ये हमारा सप्लाई को नहीं बता रहा है। अब क्या प्रॉब्लम हो सकता है इसमें कि किस कारण से हमारे सप्लाई को ये नहीं बताने का क्या कारण हो सकता है। देख सकते हैं
अभी भी सप्लाई को नहीं बता रहा है। अब क्या करें हैं, देख सकते हैं इसका जो पहले से जो कनेक्शन था, आपको दिखाइए जी, यहाँ से जो पहले से जो कनेक्शन किया हुआ था ये गलत था। फेस वाला जब भी जो वायर जाते हैं आर पर जाते हैं और न्यूट्रल वाला वायर और बाई ब्लू पर जाते हैं, ये दोनों वायर आपस में गलत जोड़ने के कारण जब इसे हम चालू कर रहे थे या चालू नहीं हो रहा था। अभी इसको हम सीरीज बोर्ड में लगाते हैं और चालू करके दिखाते हैं। दिखाइए यहाँ पे पुट्टी ऑन ऑफ होता है कि नहीं, इससे हम सप्लाई देते हैं। देख सकते हैं ये हमारा तो चालू हो गया और इसको जब टिपते हैं तो बंद हो गया। इस प्रकार से किसी भी जो स्टार्टर होते हैं इस प्रकार से आप आसानी से चेकिंग कर सकते हैं और इसमें किसी प्रकार की समस्या नहीं होता है। और यदि सबसे ज़्यादा इसमें समस्या आते हैं तो हमारा कॉन्टेक्टर नहीं आते हैं, कॉन्टेक्टर का मैग्नेट कॉइल को चेक करेंगे, यह भी सही है। MCB को चेक करेंगे, ये भी सही है। इसके बाद हम रनिंग और स्टार्टिंग कैपेसिटर की चेकिंग करेंगे, यदि ये भी सही है तो हम ग्रीन स्विच को चेकिंग करेंगे, ये भी सही है तो हमारा वोल्ट आता है। इसमें सबसे ज़्यादा खराब होते हैं कॉन्टेक्टर, इसके बाद रेड या ग्रीन स्विच खराब होते हैं और इसमें ज़्यादा समस्या नहीं आते हैं। इसलिए जिन बच्चों को यदि इलेक्ट्रिक का काम सीखना चाहते हैं तो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप मेरे यहाँ आकर आप अपने सभी प्रकार के इलेक्ट्रिक का काम सीख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए मेरे तरफ से बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ। जय हिंद दोस्तों।